डीजे के सामने रहपाना डेंजर है। स्पीकर ट्रैक। रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप होते हैं, नाम है शहंशाह। स्पीकर ट्रैक। सोनू रीमिक्स, सोनू रीमिक्स, सोनू रीमिक्स। हमारी जान इतनी कमजोर नहीं जिसे तुम्हारी जैसी दिया सलाई अपनी गोली का शिकार बना सके। इसकी मौत पर हमारे सिवा दूसरा कोई अपने नाम की मोहर नहीं लगाएगा। मौत हम इसे देंगे, लेकिन वो मौत एक शाहकार होगी, जैसे कोई शायर अपनी बेहतरीन गजल लिखता है। स्पीकर ट्रैक। मुकदमा अभी खत्म नहीं हुआ, ठीक है? क्या बकते हो? तुमने सुना नहीं कि जज साहब ने बाइज्जत मेरी रिहाई का हुक्म दे दिया है? बाइज्जत रिहाई उसकी होती है जिसकी कोई इज्जत होती है। तुम्हारा मुकदमा बेशक इस अदालत में खत्म हो गया हो, लेकिन मेरी अदालत में अभी शुरू नहीं हुआ। और तुम्हारी अदालत है कहां? शहंशाह जहां खड़े हो जाते हैं वहीं दरबार लग जाते हैं। Speaker track. डीजे सोनू रायपुर चौराहा यूपी बहराइच।